मेरा रक्षाबंधन। मुझसे प्यार करने के बदले में मेरी नफरत और गुस्सा झेला आपने। मुझे माफ कर दीजिए कनक जी, दोषी आप नहीं मैं हूं। सब कुछ मेरे कारण ही तो हो रहा है। मैं ही हूं सबकी तकलीफों की वजह। आप और रसाल अपनी आखिरी सांस तक मुझे बचाने की कोशिश करेंगे, मैं जानता हूं, लेकिन मैं आप दोनों को और तकलीफ नहीं देना चाहता। इसलिए यही अच्छा होगा कि मैं यहां से हमेशा हमेशा के लिए चला जाऊं। कांधा बिठाए माने गोदी उठावे, बीरो घुमावे सारा गांव। मैं रानी साबन के हुक्म चलाऊं, बीरो करे मारा। लाडो, तुझे अब अपने भाई साहब के बिना आगे बढ़ने की कोशिश करनी होगी। अपना ख्याल रखना। जग में अनोखो जैसे सुभद्रा श्याम, जैसे सुभद्रा श्याम। दीपक ज्योति जैसा बंधन, तेरा मेरा रक्षा बंधन। दीपक ज्योति जैसा बंधन, तेरा मेरा रक्षा बंधन। बहुत याद आती है आपकी बापूसा। मुझे नहीं मालूम कि अगर आप होते तो इन हालातों को कैसे संभाल लेते।
लेकिन मैं आपसे नजरें मिला के यो कह सकता हूं कि आपके शिवा ने हर रिश्ते की जिम्मेदारी को पूरे जी जान से निभाने की कोशिश की है। लेकिन आज मैं अपनी ही किस्मत के सामने हार गया हूं बापू साहब। मैं खुद ही अपनों की तकलीफ का कारण बन गया हूं। कुछ समझ में ना आ रहा कि क्या करूं, कैसे सब कुछ ठीक कर दूं। मैं जानता हूं कि अगर आप होते ना, हमारे सर पे अपना हाथ फेर के अपने सीने से लगा के हमारे को सही राह दिखा देते। अगर आप होते तो अपने टूटे हुए शिवा को संभाल लेते। मुझे पता है बापू साहब, आज मैं हमारी छोटी रसाल को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा हूं। अब आप उसका ख्याल रखना, क्योंकि मैं उसका ख्याल रखने के लिए शायद माफ कर देना मेरे को। शिवा, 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 भाई साहब घर छोड़ के चले गए। मेरी आंखों के सामने मेरी बहन का घर उजड़ गया और मैं कुछ ना कर पाया। साल की जिंदगी में आए इस तूफान का कारण मैं हूँ, इसलिए इससे टकराऊंगा भी मैं। बीमारी से मैं जूझ रहा हूँ, इसलिए अपनी जिंदगी के फैसला भी मैं ही करूंगा। बिना बताए तुम सबकी जिंदगी से बहुत दूर जा रहा हूँ, इसके लिए मुझे माफ कर देना। रसू, अब तुझे जिम्मेदार बनना है। अपने साथ साथ अपनी भाभी सा और छोटी रसाल को संभालना है। कनक जी का हाथ बीच में छोड़ के जा रहा हूँ, पर मेरी कनक समझदार है, इसलिए उम्मीद है कि शायद किसी दिन वो मुझे माफ कर दे। जब छोटी रसाल इस दुनिया में आएगी तो उससे कहना उसका मामा उससे बहुत प्यार करता था। कनक जी, अगर आपने कभी भी मुझे सच्चे दिल से चाहा है तो मेरी तलाश में आप किसी को नहीं भेजेंगी। नहीं शिवा, नहीं, मैं उसे इतनी आसानी से हार नहीं मानने दूंगी। शिवा, भाभी रसाल, एक परिंदा ना निकलेगा इस घर से। भाभी साहब, ओ दाई, ये क्या बदतमीजी है? कौन हो तुम? इस घर की मालकिन। चकोरी, शिवा ने ये घर तो छोड़ दिया है,
पर उसके इस दुनिया से जानते का इंतजाम मैंने कर दिया। घायल शेर जंगल में घूम रहा है। झुंड बनाओ और दबोच लो उसे। इस बार शिवा जिंदा ना बचना चाहिए। नहीं। पीछे पीछे चल चल। शेर के मरने से पहले गीदड़ उसके आसपास मंडरा सकते हैं, लेकिन उसका शिकार ना कर सकते। चकोरी के टट्टुओ, पता था तुम आओगे। आ सालो! देख तेरा भाई कैसे तड़प रहा है। चकोरी से टक्कर लेने चला था ना तेरा भाई। नहीं। देख खनक, तू तो गई, तेरा पति।
किस्सा खत्म करो इसका। जश्न मनाने की तैयारी शुरू कर दे चकोरी रानी। काम लगभग हो गया है। आखिरी सांसें ले रहा है जंगल का शेर। मर गया तेरा भाई, देख। ये ले रस्सू, माला चढ़ा दे। अरे क्या हो गया? चढ़ा ना, भाई मर गया तेरा। चढ़ा। और तू ऐसे क्यों बैठी है? तेरा तो पति मर गया है। बधाई हो, तू विधवा हो गई है, विधवा। समझ में आ रहा है कुछ? विधवा है तू, मैं मानती नहीं मानती कि उसे कुछ भी हुआ है। जानती नहीं हो क्या मेरे पति को? मौत को हरा कर लौट आने की ताकत रखता है वो, और आएगा। रस्सी जल गई लेकिन बल ना गया। हाँ, अब देख, बल भी जाएगा। विलाप तो तुझे करना पड़ेगा। पति मरा है तेरा, विधवा हो गई है तू, विधवा। धाड़ धाड़ के रो। ये तेरा मंगलसूत्र। रो, रो ना, रो, आंसू निकाल अपने। चल। आपको मेरी तो भाभी था, जो आपने एक भी आंसू टपकाया तो। ये तो चाहती ही है कि हम रोए, लेकिन मैं जानती हूँ मेरे भाई साहब को कुछ ना हुआ। मुझे पूरा विश्वास है मेरे भाई साहब आएंगे, और ये एक बहन का विश्वास है जो कभी गलत नहीं हो सकता। दिखाती हूँ कैसे रुलाती हूँ तुम लोगों को। रुको। अब तो रोएगी ना? हाँ?
चिल्लाएगी, बौखलाएगी। रो, जोर जोर से रो। मेरे भाई साहब आएंगे और इस बार भी आप ही की हार होगी चकोरी माता। चकोरी कभी नहीं हारती। शिवा मर चुका है, मर गया है वो। हे माँ, रक्षा करना शिवा की। माता रानी, बचा लीजिए मेरे भाई साहब को।